राधे राधे दोस्तों। देखिए आज का मौसम इतना अल्टीमेट है, कितना ही सुहाना है, कितनी ठंडी ठंडी हवा चल रही है और बादलों का अंबार सा लगा हुआ है। बहुत ही प्यारा मौसम है आज का। और ये फूल देखिए कैसे लहरा रहे हैं, कितने खूबसूरत लग रहे हैं फूल, बहुत ही प्यारे लग रहे हैं।